तो अभी मैं बना रही हूँ टिफ़िन के लिए बच्चों के लिए पास्ता। तो यहाँ पे मैंने पास्ता बॉईल कर लिया था। और ये टमाटर, प्याज, अभी कैप्सिकम ख़त्म हो गए और ऑयल गर्म हो चुका है। तो अभी जीरा और राई मैंने इसमें तड़का दिए। अभी डाल रही हूँ प्याज। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आए हो सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। वेलकम टू आवर व्लॉग। और अभी हर्ष का और मेरा नाश्ता चल रहा है। हर्षू पास्ता, पराठा और चाय। तो पानी लगाना, ये खाना है। तो अभी मैं बना रही हूँ अदरक का काढ़ा खांसी के लिए, जो मैं हमेशा लेती हूँ, मेरे खांसी होती है जब। तो इसके लिए अदरक चाहिए और शहद। और अभी अदरक को या तो कद्दूकस कर लो या ऐसे कूट के उसका रस निकालना है। तो अदरक का रस निकाल के और फिर उसमें शहद मिलाना है। तो यहाँ पर मैं अदरक को कूट रही हूँ और मैं थोड़ा सा डालूँगी पानी, ताकि मेरे को अदरक का जो रस है ना अच्छे से मिल जाए। और फिर इसको मैंने निकाल के और एक चम्मच में, या कोई छोटा आपके पास पेन हो या कुछ भी जैसे जिसमें आप गरम कर सकते हो ना इसको, तो आप गरम कर लो उसको। और इसको गरम इसलिए करना ज़रूरी होता है, जैसे कच्चा लेते हैं ना तो उससे गले में जलन लगती है और पेट में भी गड़बड़ हो जाती है। तो इसको हल्का गुनगुना करके और एक बार में आप बना के रख लो। दिन में 3 बार लेते हैं ना इसको, जब जाके इसका फ़ायदा आता है। तो हल्का सा मतलब इसको गुनगुना करना है, क्योंकि अदरक का जो होता है ना इसमें तीखापन ऐसा वो होता है ना, गले में वो जलन लगती है, वो नहीं होती, कम होती है। तो ये मिक्स भी हो जाता है अच्छे से। और मेरे पास गिर गया, देखो मैंने छोटा चमचा ले लिया और इसको ऐसे ही मिक्स हो जाएगा गरम करते ही शहद अदरक के अंदर। और फिर इसको ना स्टोर कर लेना है। एक दिन सुबह, मतलब एक दिन लेना है ना, तो सुबह बना के रख लो और दिन में 3 बार ले लो उसको। अब जो ये मैंने बनाया है ना, मैं इसको दिन में 3 बार लूँगी और 2 से 3 दिन में खांसी बिल्कुल सही हो जाती है।
हर्षु क्या? हाँ ये मेरा है। आप क्या कर रहे हो? हाँ क्या कर रहे हो आप हर्षु? हर्षु क्या कर रहा है? क्या कर रहा है हर्षु? हर्षु क्या कर रहे हो आप? बादल देख रहे हो? वाह बादल तो बहुत अच्छे हो रहे हैं सच में। सच में अच्छे हो रहे बादल तो। पानी के जैसे दिख रहे हैं, ब्लू ब्लू। कैसे कलर के दिख रहे हैं? ब्लू। हाँ हाँ क्या? ओ डॉगी की आवाज आ रही है। डॉगी बाहर है। गाइस नित्या ने अभी ये बनाया है, क्या बोलते हैं नित्या इसको? ये बिल्डिंग ब्लॉक्स है वो ये लकड़ी वाले है ना। हाँ ये इतनी देर से बोल रही थी मेरे को, माँ मैंने बनाया बनाया देखो देखो। वाह नित्या तो बहुत प्यारा लग रहा है? हाँ हाँ और भी तो थे, इतने से थोड़ी ना थे, तो बहुत सारे थे। गिरा चल इसको राउंड राउंड ऐसे गिराते हैं ना। गिराना नहीं है। गिरा दूर दूर लगाया बेटा आपने, दूर दूर लगाया इसलिए हो रहा नहीं है। पास पास में लगाते हैं ना तो होता। हाँ ये गिरा। चलो अब सुबह खेलना ठीक है ना, अब सो जाओ बेटा, स्कूल में तो जाना है ना।